देखिए गाइस, इसको एमआई लाइट आके, वैगनार गाड़ी है ये पेट्रोल की, एमआई लाइट आके रनिंग में ऑफ हो जा रही थी। ये गाड़ी ऑफ होने की वजह अपन देखेंगे क्या, किस लिए ऑफ हो रही और किस लिए एमआई लाइट आ रही है वो चेक करेंगे अपन। इसका नॉक सेंसर के वायरा कटे हुए देखो गाइस, चूहे काट दिए सो है इसके नॉक सेंसर के वायरा। ये पीछे रहते पूरे इंटेक मैनिफोल्ड के पीछे रहता। इंटेक मैनिफोल्ड पूरा डिस्पेंडल करके वो सेंसर खोलना पड़ता। देखिए वो 12 नंबर का जो बोल्ट दिख रहा ब्लैक कलर का, O2 सेंसर का ये पूरा इंजेक्टर बाहर निकाल लेना। फर्स्ट ऑफ ऑल तो एयर फिल्टर खोल लेना, असेंबली पूरा खोल लेके इंजेक्टर पूरा निकाल लेके पूरा बाजू रख देना। बाजू रखने के बाद इंटेक मैनिफोल्ड के बोल्ट जो भी उसकी फिटिंग रहती, जो पूरा फिटिंग इंटेक मैनिफोल्ड को क्या क्या खोलना वो पूरा खोल लेके इंटेक मैनिफोल्ड बाजू रख दे के उसके पीछे सेंसर रहता वो सेंसर खोल लेना। अपन देख के ध्यान से खोलना, नहीं तो फिट करते वक्त खोलते वक्त ओरिंग फट गई या फिट करते वक्त कुछ हो गया, ओरिंग फट गई तो फिर आवाज़ आती, एयर लीकेज का आवाज़ आता। इंटेक मैनिफोल्ड अगर सही से नहीं फिट करे तो पैकिंग आता है ना, रबर पैकिंग, वो दिखाने के टाइम पे सही तरीके से देख के भी दिखाना। देखिएगा कि ऐसा निकाल लेना, पूरा डिस्पेंडिंग कर लेना ऐसा। देखिए वो ओरिंग जो ग्रीन कलर की है वो ओरिंग भी देख लेना अपन। ये इससे क्या हो रहा बोल तो नॉक सेंसर पे रनिंग में अपने को चलते चलते गाड़ी रुक जा रहा वायर कटने के वजह से। ये है देखो नॉक सेंसर, इंजन नॉकिंग सेंसर बोलते हैं इसको। इंजन का जितना भी नॉकिंग नॉइस आता उन्हें ऑब्जर्व कर लेता, नॉकिंग सेंसर बोलते हैं इसको। ये नॉकिंग सेंसर खोल के मैं नया डाल के ट्रॉल मार के आता हूँ, देखेंगे क्या है इसका रिज़ल्ट। ये नॉक सेंसर को 12 का बोल्ट आता, बोर पे फिट करे हुआ रहता इंटेक मैनिफोल्ड के नीचे। देखिए गाइस ये पुराना है, चूहे कतर दिए, ये नया है नॉक सेंसर। अब मैं फ़िट करता हूँ इसको गाड़ी को। देखिए कपलर भी है, उसको कपलर नहीं है पुराने को। देखिए गाइस फिट हो गया है नॉक सेंसर। 12 का बोल्ट आता है, इसको पाने से हल्का टाइट कर लेना, ज़्यादा ओवर टाइट नहीं करना। नॉर्मली जितना 12 के बोल्ट को टार्क रहता उतना टार्क दे देना उसको। देखिए 12 के बोल्ट को जितना टार्क रहता उतना दे देना। दे देने के बाद हो गया। इंटेक मैनिफोल्ड सही तरीके से बिठा लेना। अगर उसके ओरिंग इधर उधर हट गए तो फिर एयर लीकेज का प्रॉब्लम रहता, ये ध्यान रखना करते हो।